हेलो दोस्तों। नमस्कार, जय श्री राम। मैंने फिर एक वीडियो लेके आया हूँ बहुत दिन के बाद। मेरा गांव से एक दोस्त ने फ़ोन भेजा था, जिसका फ़ोन चलते चलते बंद हो गया था। नहीं चलते, पहले इसका स्पीकर प्रॉब्लम था, उसके बाद चलते चलते बंद हो गया। तो मैं इसका जो जाली जो है मैं उसको काट रहा हूँ अभी। इसका ये CPU से प्रॉब्लम है। फ़ोन का मॉडल नंबर नोट 10 प्रो मैक्स, रेडमी का फ़ोन है। अब मैं CPU को रिमूव कर रहा हूँ। देखिए CPU आसान से निकल गया। अब ये ब्लैक पेस्टेड है, तो ब्लैक पेस्ट बहुत अच्छी तरीके से साफ़ करना पड़ता है, क्योंकि इसके बॉल बहुत ही नज़दीक और बहुत ही घना घने बॉल रहते हैं। तो अच्छी तरीके से साफ़ करके ही CPU को फिर डालना पड़ता है। तो अब मैं अभी CPU को क्लीन कर रहा हूँ, सारा ब्लैक पेस्टेड को हटा रहा हूँ। देखते रहिए वीडियो को। जब ये ब्लैक पेस्टेड का काम होता है, ये बहुत ही हल्के हाथों से करना पड़ता है, ताकि इसका बॉल कोई भी एक आपस में ना जुड़े या इसका ट्रैक मिस ना हो। वीडियो काफ़ी लंबा है, तो मैंने थोड़ा स्पीड करके थोड़ा कम समय के लिए बनाया है, ताकि आप लोगों को देखने के लिए तकलीफ ना हो, प्रॉब्लम ना हो। देखिए अभी मैं PVD 183 डिग्री सेल्सियस का PVD बेस इसमें अप्लाई करूँगा और सारा बॉल को फिर से मैं साफ़ करूँगा, क्योंकि हम लोग का ये जो बॉल बना रहता है कंपनी से 227 डिग्री का PVD से बना रहता है। तो अभी हम लोग फिर CPU को जब रिवॉल्व करते हैं तो 183 डिग्री से रिवॉल्व करते हैं, तो इसलिए इसका पहले का पेट में 227 का पेस्ट लगा होता है, PVD पेस्ट। तो उसके कारण हम लोग 183 डिग्री का PVD पेस्ट से सारा को बॉल के ऊपर लगाना पड़ता है, ताकि हम लोग का जो CPU रिवॉल्व करते हैं 183 डिग्री से, वो सारा मैच करें और उसको जुड़ने में आसान हो। देखिए मेरा CPU क्लीन हो चुका है। अभी कोई एक दो बॉल, एक आधा बॉल ड्राई सोल था, तो मैंने फिर से इसको क्लीन किया डिसोल्डरिंग के थ्रू से। देखते रहिए वीडियो को। देखिए बहुत ही कोई भी पोल्ड एक इंस्ट्रूमेंट आपस में टच नहीं है। अब मैं कर रहा हूँ CPU को। CPU में भी देखिए बहुत ज़्यादा ब्लैक पेस्ट लगा हुआ है। 001 नंबर का ब्लेड से मैं इसको साफ कर रहा हूँ। इसको भी सेम उसी तरह से करना पड़ता है जिस तरह से CPU को साफ करते हैं। CPU पेट को या CPU साफ कर रहा हूँ। बहुत ही हल्के हाथों से करना पड़ता है, ना तो CPU ख़राब होने का चांस रहता है। कोई भी काम आप शुरुआत से अच्छी तरीके से करना पड़ता है, ना तो बाद में जाकर सक्सेस नहीं मिलता है। आपका मेहनत बेकार पानी में चला जाएगा। इसमें काफ़ी मेहनत लगता है CPU रिवॉल्व करने के लिए। देखिए मैं फिर से PVD पे से अप्लाई करके मैं सारा बॉल का ऊपर PVD बेस को लगाऊंगा। एक तो इसमें बॉल भी आपका चमकीला बन जाता है, और दूसरा जो 227 डिग्री का बॉल PVD बेस से बॉल बना रहता है, और बॉल में फिर 183 डिग्री लग जाता है, तो हम लोग को रिवॉल्व करने के लिए बहुत आसान हो जाता है। देखिए दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये मेरा फ़ोन जो मेरा गांव से एक दोस्त ने भेजा था, तो इसलिए उसी को वीडियो भेजने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया। देखिए ये वीडियो को। अब मैं CPU का बॉल बना रहा हूँ। देखिए कैसे किस तरह से रिवॉल्व करता है। मैंने PVD पे अप्लाई कर लिया। अब मैं
रिबोल कर रहा हूँ सीपीयू को। देखिए सीपीयू तो एक ही बार में रिबोल हो जाता है। फिर भी क्या करना पड़ता है, एक बार कटिंग करने से बहुत अच्छा रहता है, ताकि कोई भी बॉल एक आधा छोटा बड़ा हो तो सही, एक बार कटिंग करने से सही तरीके से सही सामान बन जाता है। देख रहे हैं, देखिए इसमें बॉल सारा अच्छी तरीके से रिबोल हो गया। सीपीयू कोई भी बॉल छोटा बड़ा नहीं है, एक समान है। अब मैं फिर से इसके ऊपर थोड़ा फ्लेक्स लगा के हिट करता हूँ सीपीयू को, ताकि कोई भी बॉल अपना जगह में नींद से अपना जगह में आ जाता है। देखिए मेरा सीपीयू बन गया, रिबोल हो गया। अब मैं फ़ोन पे इसे लगाऊंगा, असेंबल कर रहा हूँ सीपीयू को। देखिए जब भी सीपीयू को असेंबल करते हैं तो फ्लेक्स पे थोड़ा सा अप्लाई करना पड़ता है, और जिस डायरेक्शन से होता है उसी डायरेक्शन से लगाना पड़ता है। गलत डायरेक्शन से लगाने पर आपका फ़ोन शॉर्ट हो जाता है। देखिए अभी सीपीयू बैठ गया। साफ कर रहा हूँ इसका जितने पेस्ट लगा हुआ है इसमें असेंबल हो चुका है सीपीयू। अब मैं इसको फ़ोन को ऑन करने जा रहा हूँ। देखिए ये फ़ोन पहले साउंड नहीं आ रहा था, उसके बाद कुछ दिन बाद चल के फिर डेढ़ हो चुका था और ये फ़ोन सक्सेस हो चुका है।